हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे प्यारे से वीडियो में। तो गाइस, आज का जो अपडेट है गंगा को लेके, आज प्रथम सावन है, पहला सोमवार है। तो आज जो गंगा का जलस्तर है वो काफ़ी हद तक बढ़ चुका है। पहले आधी गंगा होती थी और आधा पत्थर होते थे उस साइड तक, बट अब गंगा का जलस्तर बढ़ चुका है। तो कृपया जो भी श्रद्धालु आ रहा है, कृपया थोड़ा सेफली इन चैनों का प्रयोग करके गंगा स्नान करें। तो सावन की हार्दिक शुभकामनाएं और जय जय भोलेनाथ।